अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा इस यूट्यूब चैनल द महापुजूर वहीं पे मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मैं आज आप लोगों के साथ सर्दी खांसी जुकाम के लिए एक होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन के बारे में जानकारी दूंगा। साथ ही इस कॉम्बिनेशन में कौन कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन है उस मेडिसिन के बारे में जानकारी दूंगा और आप इस कॉम्बिनेशन को और किस किस काम पे यूज कर सकते हैं उसके बारे में जानकारी दूंगा। पहले हम जान लेते हैं इस कॉम्बिनेशन को आप किस किस काम पे यूज कर सकते हैं। और आपको बहुत ज़्यादा सर्दी की समस्या होती है, नाक से और आपके बहुत ज़्यादा पानी बहती है, आँख से पानी बहती है और आँख में जलन, नाक में जलन, उसके साथ साथ आपको बहुत ज़्यादा कफ काशी की समस्या होती है। कफ काशी के दौरान गले का आवाज़, बैठ जाना, गले में खराश, गले में दर्द और सांस लेने में समस्या, सांस छोड़ने में समस्या और आपको दिखाई देती है, तो उस कंडीशन के लिए भी आप इस कॉम्बिनेशन को यूज कर सकते हैं। इस कॉम्बिनेशन सूखी खांसी और गीली खांसी दोनों में ही बहुत ही बढ़िया है। उसके साथ साथ और आपको बहुत ज़्यादा बुखार की समस्या होती है, बुखार के चलते शरीर में बहुत ज़्यादा अगर दर्द की समस्या रहती है तब भी आप इस कॉम्बिनेशन को यूज कर सकते हैं। इस कॉम्बिनेशन में जो जो मेडिसिन है सभी मेडिसिन बहुत ही बढ़िया है और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। अब हम जानते हैं इस कॉम्बिनेशन में कौन कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन है। इस कॉम्बिनेशन में कुल 4 होम्योपैथिक मेडिसिन है। पहली होम्योपैथिक मेडिसिन है बेलोडोना 30, दूसरी मेडिसिन है एकोनाइट 30, तीसरी है ब्रानियाल्बम 30 और चौथी है जेलसिमियम 30। इस चारों होम्योपैथिक मेडिसिन सर्दी खांसी जुखाम बुखार नज़ला इस तरह की समस्या के लिए बहुत ही बढ़िया है। इस चारों होम्योपैथिक मेडिसिन को आपको एक 60 ml की खाली शीशी में अच्छी तरह से मिलाना होगा और मिलाने के बाद अच्छी तरह से 10 बार दोनों हाथों से हिलाना होगा, जिसके चलते ये कॉम्बिनेशन अच्छी तरह से तैयार हो जाएगा। हम जानते हैं इस कॉम्बिनेशन को आप किस तरह से यूज करेंगे। इस कॉम्बिनेशन को आपको दिन में 3 से 4 बार यूज करना होगा। या तो अगर आपकी समस्या बहुत ज़्यादा रहती है तो उस कंडीशन के लिए आप इस होम्योपैथिक मेडिसिन को यानी कि इस कॉम्बिनेशन को 1 घंटे में या तो 2 घंटे के अंतर में यूज कर सकते हैं। 2 से 3 बूंद 1 चम्मच पानी के साथ मिलाना होगा और मिला के पीना होगा। ये तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। इस कॉम्बिनेशन को आप ज़रूर यूज कीजिए और इसका जो फीडबैक है आप मुझे मेरा इस व्हाट्सएप नंबर पर और कमेंट बॉक्स पर ज़रूर दीजिएगा। थैंक यू।